हेलो गाइस, बजट पीसी बिल्ड 2022। सो गाइस, आप लोग चेक कर लो बजट पीसी बिल्ड। तो इसमें मैंने NTS पोस्ट का कैबिनेट लिया है एंड दिस मॉनिटर SR 21.5 इंच 75 हर्ट्ज का है। 1 SMPS 450 वाट NTS स्पोर्ट्स 1 TB SSD। अभी हार्ड डिस्क लेने का कोई मतलब नहीं है 2022 में। सो या वन मदरबोर्ड P450 Elite, बेस्ट मदरबोर्ड गाइस, काफ़ी बढ़िया है। 16 GB ऑफ रैम, 3200 मेगाहर्ट्ज, XPG 60G, 5600G APU। दैट्स इट गाइस। इसमें सारे के सारे गेम आपका जो भी नॉर्मल गेमिंग है वो हो जाएगा। 900p या फिर FSR 2.0 AMD का जो अपस्केलिंग फीचर्स है उसको यूज़ करके आप लोग कर सकते हो। सो मतलब कोई दिक्कत नहीं आने वाला है आप लोगों को। आप कैलकुलेट कर लेना, प्राइस इज़ अराउंड 50,000। सो डेफिनेटली अगर आप लोग 710 वगैरह ऐसा कुछ ग्राफिक्स से PC बिल्ड करना चाहते हो, सो आई सजेस्ट कि आप लोग 5600G से कर लो, या 7600X का जो APU है रेडियन, उससे वे मोर बेटर है। आप लोगों का सारा गेमिंग वगैरह जो कुछ भी है ये 5600G हैंडल कर लेगा। और इसमें इनकोडर डिकोडर भी है वेगा 7 जो ग्राफिक है उसके अंदर। मतलब आपका फ़ोटो एडिटिंग वगैरह भी हो जाएगा, अगर चाहो तो स्ट्रीमिंग भी हो जाएगा। बट स्ट्रीमिंग मतलब कत्ता कौन है बट ऑलमोस्ट काम बन जाएगा अगर चाहो आप लोग। एक फीचर्स मैं बता देता हूँ। 5600G का APU जो है वो वायोस में से आप 16 GB तक उसका कैपेसिटी इंक्रीज़ किया जा सकता है। सो अगर आप लोग चाहो तो 16 GB की जगह पे 32 GB का जो रैम है, मतलब 4 किट, अगर आप लोग 4 रैम एक साथ ले तो 32 GB, तो आप लोग 16 GB तक का ग्राफिक मेमोरी भी इंक्रीज़ कर सकते हो। वो गेमिंग में काम नहीं आएगा, पर डेफिनेटली अगर आप लोग वीडियो एडिटिंग वगैरह कर रहे हो तो काम आएगा। एंड डेफिनेटली अगर आप लोग बेटर परफॉर्मेंस चाहते हो गेमिंग में 5600G में, तो ये जो रैम का फ्रिक्वेंसी है ज़्यादा फ्रिक्वेंसी वाला ले सकते हो, लाइक 3600। फिर भी आप लोगों का काम बन जाएगा। सो दैट्स इट। ये PC बिल्ड आप लोग चाहो तो बिल्ड कर सकते हो। एंड डेफिनेटली अमेज़ॉन काफ़ी रिलायबल है, मैं तो यही से परचेज़ करता हूँ। सो इफ़ यू गाइस वांट परचेज़, वहाँ से बाई कर सकते हो आप लोग। ये SMPS की जगह में आप लोग चाहो तो ये वाला भी ले सकते हो, 550 वाट ब्रोंज, विच इज़ गुड। अगर आप लोगों को लगता है कि ये काफ़ी सिंपल सा SMPS है, सो ये वाला भी ले सकते हो कूलर मास्टर में। एंड मॉनिटर कुछ ज़्यादा ऑल्टरनेटिव मुझे दिख नहीं रहा है। LG का ये वाला भी ले सकते हो आप लोग। 24 इंच का है, 10,000। थोड़ा सा इंक्रीज़ हो जाएगा, प्राइस 7,800 के आसपास था, ये 10,000 एक सौ के आसपास चला जाएगा। ये मॉनिटर भी आप लोग चाहो तो ले सकते हो। कैबिनेट में ज़्यादा वेरिएंट मुझे दिख नहीं रहा है। डेफिनेटली ये वाला कैबिनेट ज़्यादा अच्छा है, NT स्पोर्ट i6 या और कुछ ये वाला भी Tiptronic Z810 काफ़ी बढ़िया है। हाँ, फिलहाल ये वाला ले सकते हो Tiptronics का, या फिर NT स्पोर्ट वाला। सो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब ठोक देना गाइस। ऐसे वीडियो में PC बिल्ड और भी लाता रहूँगा। ओके, गुड बाय, सी यू।